ट्रक तैयार हो चुका है। चलो अब इसमें पेट्रोल डालें। ये ब्लू वाला डाल देते हैं। और ये हो गया। अब चलो आगे चले। चलो इसमें उल्टे डाल देते हैं। और ये हो गया। चलो कुछ और सामान लाते हैं। ये सब इसमें डाल देते हैं। ये हो गया। और अब इसमें थोड़े पत्थर डाल देते हैं। और ये भी हो गया। चलो अब गाड़ी को थोड़ा धोएं। सबसे पहले इसको घस के चिकनी कर लेते हैं। अब इसमें थोड़ा स्प्रे कर देते हैं। और ये हो गया। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना। बाय।